नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे कि हमारे पास पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन वगैरह ये फेजेस आपको आने चाहिए। तो उसके लिए ना पहले ये कार्डियक साइकिल के फेजेस डिस्कस कर लेते हैं। इसमें सबसे पहला फेज है एट्रियल सिस्टोली। ठीक है कि अभी जब आपको कुछ ज़हन में सोचना पड़ेगा कि मतलब एट्रियम जो है उसने कॉन्ट्रैक्ट किया है और जो बचा कुचा ब्लड था 20% होता है वो पंप कर दिया इसमें वेंट्रिकल के अंदर। सही है। और एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन यानी कि हुई और इसी इसी में आपको पता है कि ए वेव आती है। ऐसे ही ए वेव एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन में, सी वेव वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन में और वी वेव एट्रियल फिलिंग में जो जीवीपी की वेव्स हैं उसमें हम उनकी बात कर रहे हैं। अच्छा, ये हमें पता चल गया। अब इसके बाद स्टार्ट होती है आइसोवोल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। मतलब हुआ ये किसने पंप कर दिया। अब क्या हुआ कि जो अभी है ना पंप करने के बाद ये वाल्व हो गया क्लोज। जो हम सपोज करते हैं कि हम लोग बात करें लेफ्ट हार्ट की। ठीक है, लेफ्ट हार्ट की बात करें तो बाइकस्पिड वाल्व क्लोज हो चुके हैं और जो एओर्टिक वाल्व है अभी तक ओपन नहीं हुआ। इस दौरान और यहाँ जितना ब्लड हमने आना था वो आ चुका है वेंट्रिकल के अंदर और अब वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हुई है। इसमें प्रेशर ज्यादा चेंज होगा लेकिन वॉल्यूम चेंज नहीं होगा क्योंकि कहीं से भी ब्लड बाहर नहीं जा सकता। तो इसको कहते हैं आइसोवोल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। सही है कि अपना ये वाला माइट्रल वाल्व बंद हो चुका हो और एओर्टिक अभी खुला नहीं है। ठीक है, तो इसमें प्रेशर ज्यादा होगा और इसी में ना इसी दौरान जब ये फेज स्टार्ट हुए और ये वाल्व बंद हुए अभी एट्रियल सिस्टोली के बाद ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व बंद हुए हैं ना तो इसमें S1 आती है। ठीक है, आइसोवोल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन फेज में S1 बिल्कुल इसके स्टार्ट में S1 आती है। अच्छा, फिर अपने पास क्या होता है कि ये एओर्टिक वाल्व जो है ये ओपन हो जाता है। इसके ओपन होने से पहले रश ऑफ ब्लड जाता है एओर्टा में उस फेज को कहते हैं रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन और फिर जरा स्लो जाता है उसे कहते हैं रिड्यूस्ड वेंट्रिकुलर इजेक्शन। सही है, ये हो गए सिस्टोली के फेज। अब जब एओर्टा में ब्लड चला जाएगा तो क्या होगा कि एओर्टा में ब्लड जाने की वजह से मोस्ट ऑफ द ब्लड जो है वो चला गया एओर्टा के अंदर। ऐसे ही और अब ये जब वापस आने की कोशिश करेगा तो एओर्टिक वाल्व बंद होगा, एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व बंद होंगे। इनके बंद होने से प्रोड्यूस होगी S2 जो कि कब आएगी अपने पास आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन के अंदर कि जब दोनों वाल्व्स बंद हैं और अब वेंट्रिकल्स ने रिलैक्स करना है, डैश लीक स्टार्ट हुआ है तो उस दौरान आएगी अपने पास S2। सही है। अच्छा, फिर जब आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन हो जाएगी और फिर दोबारा से आपको पता है ये वाला वाल्व खुलेगा, पीछे वाला माइट्रल वाल्व खुलेगा और पहले रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग होगी, ये पैसिव होगी और रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग होगी। मतलब जो पहले ब्लड मौजूद था एट्रियम में इकट्ठा हुआ था तो पहले फौरन से आएगा, फिर जो बाकी हल्का फुल्का आना होगा वो भी आएगा और ये लॉन्गेस्ट फेज है रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग का। ठीक है, ये लॉन्गेस्ट फेज है और इसके बाद फिर दोबारा एट्रिया कॉन्टैक्ट करे इस इन दो फेजेस में ना रैपिड और रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग में 80% ब्लड चला जाता है वेंट्रिकल्स में। जो 20% एट्रियम में बच जाता है वो फिर एट्रियल सिस्टोली में पुश कर दिया जाता है। यहाँ तक समझ आई। तो यही चीज हमने अब मैं आपको देख चलता हूँ पिछले पेज पे। जी, तो फर्स्ट हार्ट साउंड एक और तरीका याद करने का। देखो पहले आता है सिस्टली, ये सिस्टली आया और फिर आता है लंबा डायस्टली, फिर आता है सिस्टली। ऐसे ही है। तो जो S1 साउंड है ना सिस्टली के स्टार्ट में आती है और सिस्टली के एंड पे आती है S2 साउंड। सही है। और S1 साउंड आती है माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व के बंद होने से और S2 आती है एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व के बंद होने से। सही है। वो फेज अगर पूछे आपसे तो खुद ही सोचो, आप खुद ही सोचो एक मिनट के लिए कि अभी S1 आएगी और माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व बंद हुए हैं, वेंट्रिकल फुल हो चुके हैं और पीछे से जो दो वाल्व है वो भी बंद हो चुके हैं, अगले वाल्व अभी खुले नहीं है और इस टाइम में वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करना स्टार्ट करना है। तो जो शुरू वाला फेज होगा ना ये होगा आइसोवोल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन का। सही है। उसके बाद फिर अगला फेज इसमें आएगी S1। ठीक है, मतलब यहाँ करके S1 आएगी, फिर अगला फेज आएगा
रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन का, और उससे अगला फेज आएगा कौन सा, डिलेड वेंट्रिकुलर इजेक्शन का। ऐसे ही बताया आपको। अच्छा, फिर अपने पास आएगा S2 साउंड, मतलब कि अब जब डिलेड वेंट्रिकुलर इजेक्शन भी हो जाएगी ना, जितना था जितना निकालना था निकाल के, अब एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व बंद होंगे। सही है, एओर्टिक पल्मोनरी वाल्व बंद हो जाएंगे, और अभी पीछे से मेटल ट्राइकस्पिड नहीं खुले। इस टाइम में होगी आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, ये जो अगला फेज आएगा आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। इसमें वेंट्रिकल्स रिलैक्स करना स्टार्ट करेंगे, और अभी चूंकि अभी मैंने आपको बताया वाल्व्स बंद हुए हैं, तो बिल्कुल इसके स्टार्ट में आपको S2 साउंड आएगी। तो वो सवाल ये पूछता है कि S1 साउंड कब आती है, आइसोवोल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन में, और S2 कब आती है, आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन ऑफ द वेंट्रिकल्स में। सही है, और इसके बाद फिर आपको पता है कि कौन सा फेज आएगा, इसके बाद आएगा रैपिड फीलिंग और फिर रिड्यूस फीलिंग, वेंट्रिकुलर फीलिंग। सही है, चलें, थोड़ी सी चीजें तंग करती है, लेकिन इसको आप थोड़ा टाइम देके करेंगे ना तो हो जाएगा। S1 आती है आइसोवोल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन में, जब माइट्रल ट्राइकस्पिड बंद होते हैं। S2 आती है आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में, जब एओर्टिक और पल्मोनरी बंद होते हैं। S3, अच्छा S3 कब आती है, S3 आती है रैपिड वेंट्रिकुलर फीलिंग में। इसको छोड़ेंगे, क्या लिखा है इसको छोड़ें, आप वैसे याद करें। देखो भाईजान, सिस्टली आ गया, डायस्टली आ गया, और सिस्टली आ गया, ऐसे ही होगा ना, डायस्टली होगा, डायस्टली सिस्टली, ऐसे ही कार्डियक साइकिल होते हैं। तो आपको पता है S1 इधर आनी, S2 आनी, S1 आनी, S2 आनी। जिन बच्चों को पता है कि S3 S4 कहाँ पे फिट होती है, S2 के बाद S3 आती है, और S1 से पहले S4 आती है। जब S1 से पहले S4 और सॉरी यहाँ नहीं आती, गलती होगी, यहाँ आएगी S3। तो अगर आपको मैं इससे इतना सेट निकाल के दिखाऊं, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि S1 S2 S3 S4 ऐसे ही है। तो अर्ली डायस्टली में, डायस्टली के अर्ली फेज में दोनों S3 S4 दोनों डायस्टली में आ रही है। एक बात तो ये समझ आती है, अर्ली फेज में आ रही है S3 और लेटर फेज में आ रही है S4। सही है, यहाँ तक बात समझ आ गई। अच्छा, अब मुझे बताओ कि डायस्टली के अर्ली फेज में क्या हो रहा था। अर्ली एक तो आ गई ना S2, एक मिनट इसको साफ करें। देखो भाई, एक तो आ गई S2 किस फेज में आई, आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में। S3 अगला फेज कौन सा था, अगला फेज था रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग का, ऐसे ही है। तो उसमें आई S3। अगला फेज क्या था, अगला था डिलेड वेंट्रिकुलर फिलिंग, ठीक है, उसमें नहीं आएगी। फिर उससे अगला आएगा लास्ट वाला, जिसमें 20% जाना था, उसमें आएगी अपने पास एओर्टिक कंट्रैक्शन जब होती है, उसमें S4 आएगी। ठीक है यहाँ तक। अब ये आती क्यों है S3 ना, वैसे S3 तब आती है कि जब सपोज ये आपके पास वेंट्रिकल है और ये डायलेटेड है समहाउ, एक तो डायलेटेड वेंट्रिकल हो तब आ सकती है। तो उसमें ना अभी आपके पास आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन खत्म हुई है और रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग स्टार्ट हुई है। तो उसमें क्या होगा कि गश ऑफ ब्लड ना, गश ऑफ ब्लड आके इधर अंदर गिरेगा। जब वो गश ऑफ ब्लड गिरेगा ना, तो आके ऐसे टकराएगा। उसका जो दीवार पे टकराना जो है ना, जो मतलब उसका लगना जो है, उसकी वजह से एक वाइब्रेशंस डेवलप होती है वेंट्रिकल के अंदर, और S3 आती है। तो S3 ना हर दफा एबनॉर्मल नहीं होती। यंग यंग चिल्ड्रंस में, मतलब चिल्ड्रंस में और प्रेग्नेंट फीमेल्स में जिनमें वॉल्यूम ज्यादा हो, उनमें ये नॉर्मली भी आ सकती है। क्योंकि जब ज्यादा वॉल्यूम होगा ना, गश ऑफ ब्लड आके इधर गिरेगा वेंट्रिकल के अंदर। तो उस टाइम पे वो जब टकराते हैं ना इतना ज्यादा, जिनसे कि आप यकदम कोई बहुत ज्यादा पानी उंडेल दें किसी बड़े बर्तन में, तो एक आवाज पैदा होती है। तो उसी तरह S3 भी आती है, और इसको वेंट्रिकुलर गैलप कहते हैं, क्योंकि ये रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग के दौरान आते हैं ना, वेंट्रिकुलर गैलप कहते हैं। और S4 कब आती है, जब हाइपरट्रॉफी हुई हो वेंट्रिकल की, मतलब वेंट्रिकल की जो वाल है ना, वो हो गई है थिक। सही है, और स्टिफ हो गया, मतलब थिक हो गया, स्टिफ हो गया। अब इसमें इसमें आपने जब एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होगी, जब एट्रियम है उसका जो एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन वाला फेज होता है, जिसमें 20% वो पंप करता है, उस टाइम में ना, अब एट्रियम ने जोर लगा के अंदर पंप करना है, पहले ही पानी अंदर इकट्ठा हुआ है, क्योंकि रैपिड फीलिंग और डिलेड फीलिंग हो चुकी है, पानी हुआ है और 20% बस आने। और इसमें आपका पहली वाल आपकी मोटी है, स्टिफ है, जगह कम है। अब एट्रिया जब कंट्रैक्ट रहता है ना, एट्रियल कंट्रैक्शन होती है लास्ट फेज ऑफ डायस्टली में, उसमें आगे जो वेंट्रिकल है वो स्टिफ हुआ खड़ा है। तो उसमें ना फिर वो पानी उसे टकराता है आपस में, उसकी वजह से आवाज आती है। सही है, इसके टकराने की वजह से। चलो,
तो इसमें यही है कि लेट डिस्टली में आएगी और इसमें स्टिफ वेंट्रिकल की वजह से। और जब एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होगी तो इस वजह से ना, क्योंकि एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के साथ इसकी एसोसिएशन है, तो इसको एट्रियल गैलप कहते हैं। S4 को क्या कहते हैं? एट्रियल गैलप। और S3 को वेंट्रिकुलर गैलप। यहाँ तक सही है? अच्छा चलो अब आगे देखते हैं। बहुत सिंपल, S1 कब आएगी? एसोवोल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन में। सही है। S1 S1 तब आती है ना जब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होती है। तो उसमें कौन सा ईसीजी में क्या चीज आएगी उस टाइम? QRS। ठीक है। और इन रियलिटी QRS थोड़ा सा पहले आती है ना, S1 बाद में आएगी क्योंकि थोड़ा सा गैप आएगा। चलो अच्छा, और अगर हम लोग जेवीपी की बात करें तो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के साथ कौन सी वेव एसोसिएटेड है? ए सी के वी, सी वेव है ना। तो सी वेव S1 के साथ भी एसोसिएटेड है और QRS के साथ भी एसोसिएटेड है। अच्छा, अब हम लोगों ने ना S1 और S2 में वैसे डिफरेंसेस कुछ याद रखने हैं। कि जो S1 होती है ना, ये है लड़कों की आवाज। लड़कों में जिस तरह लाउड आवाज होगी एक, और दूसरी ये है कि लॉन्गर होगी। जिस तरह के लड़कों का बड़ा होता है तो उस तरह लॉन्गर होगी। और तीसरा ये इसकी पिच लो होगी। पिच पिच कहते हैं, पिच लो होने को कहते हैं कि भारी आवाज होगी। पिच हाई होता है बारीक आवाज होगी, जिस तरह लड़कियों की होती है। पिच और फ्रीक्वेंसी ऑलमोस्ट सेम चीजें हैं। तो फ्रीक्वेंसी का कम होना और या पिच का कम होना, इससे मुराद है कि भारी आवाज है, मर्दों वाली आवाज है। और फ्रीक्वेंसी का कम होना या पिच का कम होना, और सॉरी सॉरी ज्यादा होना, पिच का ज्यादा होना, तो ये बारीक आवाज है जो कि लड़कियों की होती है। तो इसमें पिच क्या हुई? कम। जबकि S2 में S2 की बात की जाए तो वो लड़कियों की आवाज है, उसमें वो लाउड, वो डल होगी, लाउड नहीं होगी, वो शॉर्ट होगी। सही है। और वो उसकी पिच ज्यादा होगी, बारीक होगी। तो ये कुछ चीजें हैं, ये दो फीचर्स आपने याद रखने हैं। इस पे अगले एमसीक्यूज होंगे। अच्छा, जो S2 है आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में, और S1 लंबी होती है, हाई ड्यूरेशन होती है। S2 की निस्बत S1 लंबी होती है। S2 की फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है। S2 की फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है। अच्छा, ये भी हो गया। ये आपको पढ़ाता हूँ। ऑन ऑस्कल्टेशन ऑफ हाँ, जब जब फर्स्ट हार्ट साउंड वेरिएबल आ रही हो तो ये एट्रियल फिब्रिलेशन की का साइन है ना। मतलब आप अंदाजा लगा सकते हैं एट्रियल फिब्रिलेशन में ये है कि रैंडमली आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट करे, कर भी सही से नहीं रहा। ऐसे ही है ना। तो जब वो सही से कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा तो माइट्रल वाल्व कभी पहले बंद, मतलब कभी अभी मतलब पार्शियली बंद हुआ होता है कि पीछे से वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन हो जाती है। कभी बिल्कुल ये भी खुला होता है तो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन हो जाती है। तो जो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होती है उसकी वजह से क्या होता है कि वो, अगर सपोज थोड़ा सा खुला होता है अगर जो माइट्रल वाल है, तो पीछे से कंट्रैक्शन होगी तो फौरन यकदम बंद होगा। ऐसे ही है, ज्यादा जोर जोर से आवाज आएगी। कम खुला होगा तब अगर कंट्रैक्शन होगी तो ज्यादा जोर से हल्की आवाज आएगी। जिस तरह आपका दरवाजा है कि थोड़ा खुला हुआ है दरवाजा, तो आप बंद करोगे ना, जितना भी जोर से बंद कर लो, एक खास हद तक की आवाज पैदा कर सकते हो। पूरा दरवाजा खुला हुआ है, कितनी जोर से आप बंद कर सकते हो। तो कुछ ये स्टोरी चलती है। तो वो एक रिलेशन ही चल रहा होता, उस वजह से ना, इसी वजह से अगर आप का पीआर इंटरवल कम हो जाए, जिस तरह की आप सपोज रनिंग करो और आपका जो एवी नोडल डिले कम हो जाए और जल्दी जल्दी है, एट्रिया कॉन्टैक्ट किया, वेंट्रिकल कॉन्टैक्ट किया, एट्रिया कॉन्टैक्ट, वेंट्रिकल कॉन्टैक्ट, ऐसे ऐसे हो रहा है। तो अभी इसमें ये होता है कि अभी आपका जो माइट्रल वाल्व कंप्लीटली या ट्राइकस्पिड वाल्व कंप्लीटली बंद हुए नहीं होते कि पीछे से वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है और शट क्लोज होते हैं, मतलब जोर से बंद होते हैं। और उसकी वजह से S1 ज्यादा लाउडर आती है। ये आगे एमसीक्यू आएगा। अच्छा अच्छा, और दूसरी एक और कंसेप्ट आ गया कि आपको पता है S1 होती है, S2 होती है। S2 में ना दो पार्ट्स होते हैं, A2 P2। मतलब जिस तरह एओर्टिक वाल्व बंद होने की और P2 पल्मोनरी वाल्व बंद होने की, जिस तरह इसमें माइट्रल और ट्राइकस्पिड है ना। लेकिन ये तो सेम टाइम बंद होते हैं, ये अलग अलग टाइम पे बंद होते हैं, A2 और P2। खास तौर पे तब जब इंस्पिरेशन हो रही हो। आपको मैंने क्या बताया था इंस्पिरेशन का क्या मतलब है? जिस तरह इंस्पिरेशन में हम सिर्फ सांस अंदर नहीं खींचते, क्या भी अंदर खींचते हैं? हम खून भी अंदर खींचते हैं, हार्ट के। तो जब आप खून ज्यादा अंदर खींचोगे तो राइट साइड पे ज्यादा ब्लड आ जाएगा, राइट साइड पे ज्यादा ब्लड जाएगा तो राइट वेंट्रिकल में ज्यादा जाएगा। ठीक है। और उसी टाइम में अपना पल्मोनरी ट्रंक में जो जाना होगा वो भी ज्यादा जाना होगा। तो इस वजह से राइट वेंट्रिकल को ज्यादा
ब्लड बाहर फेंकना पड़ेगा लेफ्ट की निस्बत। एज ए रिजल्ट राइट का जो पल्मोनरी वाल्व होगा वो थोड़ा लेट क्लोज होगा और जो स्प्लिटिंग ज्यादा हो जाएगी, तो A2 P2 में जरा ज्यादा गैप आ जाएगा क्योंकि एओर्टिक पहले बंद हो जाएगा, उसके पास उतना ही आया था अभी तक, ठीक है। और पल्मोनरी में आपने सांस खींचने से ज्यादा भेज दिया तो उसमें फिर ज्यादा चला गया, तो उसको ज्यादा टाइम लगेगा बंद होने में। पूरा जब खून जाएगा तभी तभी बंद होगा, ऐसा तो नहीं पहले बंद हो जाए। तो इस वजह से तो स्प्लिटिंग हो जाती है, ठीक है। तो आप इंस्पिरेशन करवा के ना स्प्लिटिंग को कर सकते हो, क्या कहते हैं, मोर एनहांस कर सकते हो। अब ये सारी बातें वही लिखी हैं कि S2 की स्प्लिटिंग क्यों होती है, क्योंकि पल्मोनरी वाल्व का डिलेड क्लोजर होता है। आप ये बात मैंने समझा दी है। और समटाइम्स ऐसे भी आ सकता है कि अर्ली क्लोजर होता है एओर्टिक वाल्व का, मतलब कान को एक तरफ से पूरा दूसरी तरफ से। S2 हार्ट शुड प्रोड्यूस बाय पल्मोनरी और एओर्टिक, और इनको सेमी ल्यूनर वाल्व्स भी कहते हैं। ये सेमी ल्यूनर वाल्व्स भी होते हैं ना। अच्छा, फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड ये वेंट्रिकुलर सिस्टोली के बराबर होते हैं, जिस तरह मैं अभी तक बताता आ रहा हूँ बार बार के सिस्टोली के स्टार्ट में S1 आ रही है, एंड पे S2 आ रही है, तो उसके जितना होते हैं। सेकंड हार्ट साउंड वो डिपेंड्स ऑन फॉल ऑफ प्रेशर ड्यूरिंग डायस्टोली। सही है कि ठीक है। सेकंड हार्ट साउंड क्यों प्रोड्यूस हो रही है, सेमी ल्यूनर वाल्व्स के क्लोज होने से, ऐसे ही है। और सेमी ल्यूनर वाल्व्स कब क्लोज होते हैं, जब डायस्टली पीरियड में, मतलब जो वेंट्रिकल्स की रिलैक्सेशन, डायस्टली का क्या मुराद होता है, वेंट्रिकल्स की रिलैक्सेशन, और सिस्टली का क्या मुराद होता है कि वेंट्रिकल्स की की कंट्रैक्शन। तो जब डायस्टली में वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन हो रही होती है तो उसी टाइम में आपको बंद होता है ना आपका ये जो एओर्टिकल पल्मोनरी वाल्व है। आपको भी मैंने बताया था S2 होता है आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में, तो उसमें प्रेशर कम होगा, वाल्व बंद होगा, तभी तो होगा, ठीक है। So, second heart sound is produced at the end of systole. Ventricular pressure falls rapidly during this time, causing semilunar valve closure. ठीक है। अच्छा, अब आगे थर्ड हार्ट साउंड की बात करेंगे। नहीं नहीं सॉरी, अभी यही चल रहा है। A2 कंपोनेंट किधर से आ गई, जो A2 P2 है ना, A2 P2 A2 ज्यादा अच्छी पता है कहाँ सुनाई देती है, एओर्टिक, ये सुनाई देती है थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर, ठीक है। थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर ऑन द लेफ्ट साइड। और इसी एरिया को ना एक नाम था अर्ब्स पॉइंट कहते हैं इसको, अर्ब्स पॉइंट, ठीक है। थर्ड हार्ट साउंड जो है उसे वेंट्रिकुलर गैलप कहते हैं। और लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी हो तो S4 आएगी। थर्ड हार्ट साउंड अडल्ट्स में एबनॉर्मल होती है, मतलब 40 प्लस बंदा है ना उसमें थर्ड हार्ट साउंड आ रही है तो एबनॉर्मल। अच्छा, S3 हार्ट साउंड ड्यू टू विच ऑफ द फॉलोइंग। S3 क्यों आती है, हाइपरवोलेमिया की भी एक काज है, जिस तरह के प्रेग्नेंट फीमेल्स में होता है कि नॉर्मली उसमें S3 आ रही होती है उनमें, तो उसकी वजह ये होती है कि ज्यादा ब्लड होता है, आपको पता है 1.5 टाइम ज्यादा हो जाता है उनमें प्लाज्मा। और फिर वो गश ऑफ ब्लड जाता है ना जब वेंट्रिकल में रैपिडली, तो उसकी वजह से थर्ड हार्ट साउंड आती है। S4 आती है, इसको एट्रियल सिस्टोली में आती है, इसको एट्रियल गैलप भी कहते हैं। और ये जब एट्रियल सिस्टोली के दौरान वेंट्रिकल वाल्स में खून जाके जोर से जब हम प्रेस करते हैं तो वाइब्रेशंस होती है, उसमें आती है। अच्छा, ऑडिबल हार्ट साउंड्स किस में आती है, 50 से 40 से 50 फ्रीक्वेंसी की जो साउंड्स होती है ना वो ऑडिबल होती है हमारे पास। इनकी हार्ट साउंड जो हमने सुनी है, वैसे आपको पता है नॉर्मल कितनी होती है, नॉर्मल होती है 20 से 20,000 हार्ट्स तक है ना, जो जनरली हम लोग सुन सकते हैं ऑडिबल साउंड होती है। ये उसने पूछा है उसकी हार्ट साउंड्स की। चलें,